हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर से होंगे। तो आज मैं बना रही हूँ कौरमा देगे। और वो है, इसमें मैंने तेल गरम करा। तेल गरम करने के बाद मैंने इसमें 4 अदद प्याज ब्राउन करने के लिए रख दी। ये मैंने बारीक बारीक काटी थी, तो प्याज को बारीक बारीक काटिएगा। जब बारीक बारीक प्याज काट लें तो उस तरह से ये ब्राउन हो जाएगी, लाइट ब्राउन। तो इसको आप निकालिएगा एक बर्तन में। और ये मैंने प्रेशर कुकर के अंदर गोश्त और आलू को गलाने रख दिया था, जिसके अंदर मैंने डाले थे 2 चमचे लाल मिर्चें, हल्दी, नमक। और ये डाल के सिर्फ मैंने पका लिया था। इसमें तेल वगैरह कुछ नहीं डालता। दूसरे बर्तन में तेल डाल के फिर मैंने इसको अच्छी तरीके से भून लिया था। और एक बर्तन में मैंने इसको दही और जो प्याज थी मैंने ब्राउन करी थी, उसको मैंने अच्छी तरीके से हाथ से मसल के इसके अंदर मिक्स कर ली थी। और बस ये मैंने इसके अंदर डाल दिया था, क्योंकि गोश्त तो 10% बस रह गया था गलने के लिए, इसलिए मैंने ये सब इसमें डाल दिया। फिर इसको मैंने अच्छी तरीके से पकाया ढक के। और इसको जब तक पकाना, जब तक इसका पानी खुश्क ना हो जाए। ये देखें, इसके अंदर अब मैं डाल रही हूँ अदरक। छोटी छोटी बारीक करके इसमें अब अदरक डाल दें। इसके अंदर इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है अदरक का। बस ये खुशक होने वाला था इसके अंदर पानी। ये देखें तेल ऊपर आ गया है। ये इसका फाइनल लुक है। बस तेल ऊपर आ गया था और ये कौरमा तैयार है। ये देखें, ये इसकी फाइनल लुक है। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो मुझे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। अल्लाह हाफिज़।